बिल्कुल आंख लगाने वाला परफॉर्मेंस है RX 6600 का गेमिंग में। तभी तो कर रहा है 45,000 का अंदर पीसी बिल्ड। इसमें सीपीयू है Intel Core i5 12400F, तो इसमें 6 कोर के साथ 12 थ्रेड मिल जाएगा। साथ में ग्राफिक्स कार्ड है Asus Dual Radeon RX 6600 ग्राफिक्स कार्ड। इसमें आपको 8GB GDDR6 ग्राफिक्स मेमोरी मिल जाएगा। एंड मदरबोर्ड है यहाँ पे MSI Pro E610MB DDR4 मदरबोर्ड। इसमें आपको सिर्फ 2 ही रैम स्लॉट मिलेगा, जो कि बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है DDR4 का। एंड यहाँ पे रैम है 8GB सिंगल स्टिक, दैट इज XPG Reta Gamix D30 DDR4 3200 मेगाहर्ट्ज क्लॉक है। एंड बाकी स्टोरेज है 500GB NVMe SSD, दैट इज Western Digital WBSN 550। इसका रफ्तार बहुत तेज है 4000 Mbps। एंड नेक्स्ट एंटी स्पोर्ट है TF550B 550 वाट का पावर सप्लाई है। इसमें आपको 80+ ब्रोन सर्टिफाइड मिल जाएगा। एंड लास्ट है दैट इज कैबिनेट एंटी स्पोर्ट Elite 1100 मिड टावर कैबिनेट। इसमें आपको टोटल 4 फैन प्रिंट इंस्टॉल मिल जाएगा 120 mm बाई।